Hello, subscribe Kidstonia. बिल्ली को लग गया जुकाम, करती रही वो आम चली गई फिर डॉक्टर के पास। डॉक्टर ने कहा लो ये दवाई खास। बिल्ली बोली म्याऊ मियाऊ, मुझसे ना होगा अब तो वाह। डॉक्टर ने फिर पिला दी चाय, बिल्ली ने झट से जान बचाई। दूध पिया और सो गई, अगली सुबह वो ठीक हो गई। बिल्ली को लग गया जुकाम, करती रही वो आम चली गई फिर डॉक्टर के पास। डॉक्टर ने कहा लो ये दवाई खास। बिल्ली बोली म्याऊ मियाऊ, मुझसे ना होगा अब तो वाह। डॉक्टर ने फिर पिला दी चाय, बिल्ली ने झट से जान बचाई। दूध पिया और सो गई, अगली सुबह वो ठीक हो गई। डॉक्टर ने कहा लो ये दवाई खास। बिल्ली बोली म्याऊ मियाऊ, मुझसे ना होगा अब तो वाह। डॉक्टर ने फिर पिला दी चाय, बिल्ली ने झट से जान बचाई। दूध पिया और सो गई, अगली सुबह वो ठीक हो गई। लग गया जुकाम, करती रही वो आम चली गई फिर डॉक्टर के पास। डॉक्टर ने कहा लो ये दवाई खास। बिल्ली बोली म्याऊ मियाऊ, मुझसे ना होगा अब तो वाह। डॉक्टर ने फिर पिला दी चाय, बिल्ली ने झट से जान बचाई। दूध पिया और सो गई, अगली सुबह वो ठीक हो गई। Subscribe Kidstonia.